Hi. गुड मॉर्निंग मैम, नहीं गुड आफ्टरनून मैम। आज दो गरिमा खेतान है। एग्जिट करके वापस लॉगआउट नहीं हुआ लग रहा है। सो हाय केवल, हाय राजश्री, अपने आप को अनम्यूट कर दो। आई डोंट वांट यू ऑन म्यूट। हाय मैम, गुड आफ्टरनून। ओ मैम, निखिल हैज गॉन समवेयर। सो लेट्स वेट। Okay, so how are you all? Fine, ma'am. I hope my audio is clear. Yes, ma'am, it's clear. Nikhil, I cannot hear you. Yes, ma'am. अभी आई आवाज? हेलो। हाँ आ रहा है आवाज। Hi Nikita, how are you? Hey ma'am, I'm fine. How are you? Hello, ma'am. अभी आवाज आ रही है मेरी? हाँ आ रहा आवाज। Okay, so then welcome everyone. We are here for a session again on geometry for your mathematical skills aptitude ka bahut zaruri part hai, and the first session today is just about the shapes and area, nothing more nothing less. Hum kuch khas nahi karne wale hain aaj, sirf aapka jitna bhi aapne pehle padha hoga school mein, 10th standard mein, 9th standard mein. So we are going to just look into the things. So let me start with your slide sharing and then we can continue. Okay, so we are basically initially going to talk something about shapes and then area, and also then how 2D shapes form a 3D shape. So these are the different kinds of shapes that are seen on your screen. You can see a square, a triangle, a rectangle, a circle, a hexagon, and similarly you can see a ball sort of thing, again a cuboid, all 3D shapes here, all 2D shapes. So we are going to today learn more about the 2D and the 3D shapes. That is what we are going to do today. So your activity one will be more or less about definitions. हम सिर्फ definition देखेंगे कि भाई circle किसको कहते हैं और square किसको कहते हैं, साथ ही rectangle, triangle, cuboid, cube, cylinder, ये सारी चीजें क्या होती हैं, हम इनके बारे में सिर्फ आज के first session में ये जानकारी लेंगे. Okay, so let's go to the first one, which is the circle. Now circle, as you all know, as you can see on the screen, this is the entire circle. In the center there is a point which is called the center point, and center point se ek hum ek line khichte hain, ek arrow khichte hain towards the outer perimeter. So this is called as the radius. This small part, half of it is the radius, whereas the entire, if you see, would be the diameter. Aapke circle ko jo line puri tarike se cross karti hai usko diameter kehte hain, और जो बाहर का एरिया होता है दैट इज कॉल्ड एज द सर्कमफेरेंस. सो आई गेस दिस इज ऑल अबाउट सर्कल. एक कर्व शेप है जिसमें सारे पॉइंट्स इक्वी डिस्टेंट होते हैं, एक ही सेम डिस्टेंस पे होते हैं.
और सर्कल के वेरी सिंपल एग्जांपल्स अगर हम खाने पीने की बात करें, सिंस आई लव ईटिंग, तो आपका ऑरेंज इज अ सर्कल, ठीक है? तो ऐसे बहुत सारी चीजें आपके, आपका पिज्जा एक सर्कल के फॉर्म में आता है, आपका बर्गर एक सर्कल के फॉर्म में आता है. तो बहुत सारे रियल लाइफ एग्जांपल्स होते हैं जहाँ पे हमारे पास सर्कल के चीजें हैं हमारी डे टू डे लाइफ में. लेट्स गो टू द सेकेंड वन एंड दैट इज रेक्टेंगल. अब रेक्टेंगल क्या है? कुछ नहीं, एक क्वाड्रिलेटरल है, यानी कि एक टू डायमेंशनल शेप है जिसके चार साइड्स होते हैं और ये चारों साइड्स एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं एट वन पॉइंट और वहां से एंगल बनाते हैं 90 डिग्रीज का. रिमेम्बर इन अ रेक्टेंगल द ऑपोजिट साइड्स आर ऑलवेज इक्वल एंड पैरेलल. यानी कि अगर आपका ये साइड है द शॉर्टर साइड, द साइड ऑपोजिट टू इट विल बी पैरेलल एंड विल बी शॉर्टर, वेयर एज this the longer side, this will be longer and this is parallel to this and they are again of the equal length. The rectangle mein ye do sides equal hote hain and ye do sides equal hote hain. Okay, so this is all about rectangle. Rectangle bhi hamari zindagi mein bahut sari cheeze hoti hain hamare day to day life mein jahan pe rectangle hota hai. You probably sometimes have a table, the center tables, you have doors, you have sometimes windows. So all these are rectangles. The same thing goes for square, where again it is a quadrilateral. Char sides hote hain, two dimension shape hai, 90 degree bhi hai. Aur yahan pe ye line will be parallel to this and this line will be parallel to this. The only difference between a square and a rectangle is that in square all the four sides are equal. So that is the only difference. जबकि rectangle में अलग अलग होते हैं, two are the longer sides and two are the shorter sides. So that is all about square. Square again you can have a table. I am today sitting at a table which is square. You can even have windows, but doors we don't have square. You have baskets, you have containers which are square. So all these are real life examples of a square. The next one for us is a trapezium. तो अभी हमने क्या सीखा? सर्कल से शुरू किया, हम we progress to rectangle, वहां से हम गए square और वहां से अब हम आ रहे हैं एक trapezium में. अब trapezium भी एक quadrilateral है, but the thing in trapezium is कि इसके opposite sides parallel होते हैं. सारे ऑपोजिट साइड नहीं, दो साइड विल बी पैरेलल. एज यू कैन सी इन द पिक्चर, दिस एंड दिस विल बी पैरेलल, बट द अदर टू साइड्स आर नॉट. मतलब ये दोनों के अगर हम एक्सटेंड करेंगे एज अ रे और एज अ लाइन, तो दे आर बाउंड टू मीट एट सर्टेन पॉइंट. सो टू रेज और टू लाइंस विल बी मीटिंग एट सर्टेन पॉइंट, वेयर एज टू लाइंस विल बी गोइंग पैरेलल विच आर नॉट गोइंग टू मीट ईच अदर एट ऑल. So that is trapezium. अब आता है हमारा triangle जो हम दो दिन से सीख रहे हैं. Triangle is nothing but three lines, okay, joining each other at vertices, and again it's a two-dimensional thing. अब उसमें angles बनते हैं. अगर ये angles आपके, as you can see here, it is 60-60 degree. तो ये अगर तीनों 60 degree है, तो ये हो गया equilateral triangle. और कल हमने आइसोसेलेस भी पढ़ा था. वी हैड समथिंग अबाउट ऑब्ट्यूज, वी हैड समथिंग अबाउट एक्यूट, वी हैड लर्न्ड अबाउट राइट एंगल ट्रायंगल. तो हमने बहुत सारे ट्रायंगल्स के बारे में पढ़ा था. दिस इज अ टू डायमेंशनल शेप. ओके, वी गो टू द थ्री डायमेंशनल शेप. यहाँ पे हमारा एक क्यूब है. अब क्यूब के छह फेसेस होते हैं, यानी कि छह तरफ से आप देख सकते हैं क्यूब को. अगर आप ये देखें तो यू हैव दिस फेस 1, 2, 3, 4, 5 और ये नीचे वाला 6. तो यहाँ पे छह फेसेस होते हैं, 12 एजेस होंगे और 8 कॉर्नर्स होते हैं. लेंथ, ब्रेथ, हाइट ऑफ द क्यूब इज इक्वल, यानी कि
यहाँ पे जो भी है ये तीनों चीजें एक क्यूब की सिमिलर होती हैं, तो दिस इज नथिंग बट एन एक्सटेंशन ऑफ टू डायमेंशनल फीचर ऑफ अ स्क्वायर टू अ थ्री डायमेंशनल फीचर विच इज क्यूब. अगर आप टू डायमेंशन में देखते हैं तो आपके पास एक स्क्वायर आता है, और अगर आप थ्री डायमेंशन में देखते हैं तो आपके पास एक क्यूब आता है. नाउ अ वेरी सिंपल एग्जाम्पल इज लूडो. लूडो में आपके पास जो डाइस होता है, तो वो डाइस है ना एक क्यूब होता है, एंड इफ यू रिमेम्बर इट इज इक्वल, ऑल द साइड्स आर इक्वल एंड देयर आर सिक्स फेसेस. एक फेस पे वन होता है, एक फेस पे टू लिखा होता है, एक फेस पे थ्री होता है, एक पे फोर, एक पे फाइव एंड एक पे सिक्स. तो हमारा डाइस इज अ वेरी गुड एग्जाम्पल ऑफ अ क्यूबॉइड, सॉरी क्यूब. द अदर वन इज अ क्यूबॉइड. क्यूबॉइड इज नथिंग अगेन अ थ्री डायमेंशनल फीचर. इसमें लेंथ, विड्थ और हाइट होता है. लाइक अ क्यूब इट ऑल्सो हैज सिक्स फ्लैट फेसेस. ऑल द एंगल्स आर एट राइट एंगल लाइक द क्यूब. लेकिन यहाँ पे लेंथ, विड्थ और हाइट तीनों डिफरेंट मेजरमेंट्स होते हैं, तीनों की मेजरमेंट सेम नहीं होती है. सो इट इज समथिंग लाइक अ रेक्टेंगल इज अ टू डायमेंशनल शेप, वेयर एज अगर हम रेक्टेंगल को क्यूबॉइड में बनाएंगे तो वो एक थ्री डायमेंशनल शेप हो जाएगा, जहां पे लेंथ, विड्थ और हाइट तीनों अलग अलग होते हैं. यू हैव अ सिलेंडर. पहले हमने टू डायमेंशनल सब देखे, अब हम सारे थ्री डायमेंशनल चीजें देख रहे हैं. अब ये थ्री डायमेंशनल में सिलेंडर में क्या है, ऊपर एक फ्लैट बेस है एज यू कैन सी हियर, और नीचे भी एक फ्लैट, ऊपर एक फ्लैट टॉप है और नीचे एक फ्लैट बेस है. तो दो फ्लैट साइड्स होते हैं जो सर्कल जैसे दिखते हैं, और एक कर्व साइड होता है जो गोल जाता है और जिसकी एक हाइट होती है. तो दिस इज नथिंग बट अ सिलेंडर. सो टू फ्लैट सर्कल्स जॉइन बाय अ हाइट इज कॉल्ड एज अ सिलेंडर, विच इज अ थ्री डायमेंशनल शेप. तो अब हमने क्या किया, हमने पहले सिर्फ जानकारी ली कि हमारे पास टू डायमेंशनल शेप्स है और हमारे पास थ्री डायमेंशनल शेप्स है, और इन सब की जानकारी लेके हमें ये पता चला कि भाई ठीक है, आप टू डायमेंशनल शेप्स में कुछ चेंजेस करके हम थ्री डायमेंशनल शेप पे जा सकते हैं. नेक्स्ट हम क्या करने वाले हैं, हम एरिया के बारे में जानने वाले, सम इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट्स अबाउट एरिया. तो लेट्स मूव अहेड एंड सी व्हाट इज एरिया. टुडे वी आर नॉट गोइंग टू डू एनी सम्स इन दिस सेशन. इट इज प्योरली अ थियोरी बेस्ड सेशन वेयर वी आर गोइंग टू लर्न जस्ट द बेसिक शेप्स और उनके एरिया क्या होते हैं, बस हम उतना ही सीखने वाले हैं. तो इसके बेस पे कोई भी सम्स वगैरह हमने कोई डिजाइन नहीं किए हैं. नाउ व्हाट इज एरिया, एरिया कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है. तो ये एरिया एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो आपके डे टू डे लाइफ में बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है. अगर आप अपना घर खरीदेंगे किसी जगह पे, आपने सोचा बहुत अच्छा सा घर दिख रहा है और आपको लगता है कि आपको घर खरीदना है, तो वहां पे आप उसका एरिया जानते हैं भाई कितने स्क्वायर फुट में है एरिया, और उसके बेस पे आपके पैसे डिसाइड होते हैं और आप सारा कैलकुलेशन करते हैं. अगर आप फार्मर हैं तो आपका आपका जो फार्म है, आपकी जो लैंड है, उसमें कितना एरिया है और पर स्क्वायर फुट में आप कितना फर्टिलाइजर यूज कर रहे हैं, तो वो भी आपको एरिया से ही कैलकुलेट करना पड़ता है. अगर आपको आपके रूम की टाइलिंग करनी है, टाइल्स लगानी है, या फिर आपको कलर करना है आपके वॉल्स पे, तो हर जगह वो एरिया के हिसाब से ही होता है. एंड ऑल दिस कैलकुलेशंस, एरिया की कैलकुलेशन करके और पर स्क्वायर फीट जो आजकल इंडिया में चलता है उसके बेस पे आप पैसे डिसाइड करते हैं और उसी से आप आगे बढ़ते हैं. तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी नेसेसरी कि आपको एरिया पता होना चाहिए. अ सिंपल एग्जाम्पल टू शो यू कि भाई एरिया कैसा हो सकता है. जरूरी नहीं है कि अगर किसी का एरिया सेम हो तो वो शेप भी सेम हो. यहाँ पे हमने टू डायमेंशनल उसके साथ, टू डायमेंशनल स्ट्रक्चर्स के साथ आपको एरिया बताने की कोशिश की है. नाउ हियर द एरिया दैट आई एम टॉकिंग इज 9. ओके,
So here, if you see, it's a rectangle two-dimensional structure which is divided into 9 equal parts. So because it is divided into 9 equal parts, the area is 9. The same thing is here again, it's a square. Again divided into 9 equal parts. So here also the area is 9. This is again a different kind of structure, where again it is divided into 9 equal parts and the area is 9. तो एरिया जो है ना आपके स्ट्रक्चर के हिसाब से चेंज होता है और उसके हिसाब से आपको कोई फर्क नहीं पड़ता एरिया में, बट द स्ट्रक्चर इज देयर. आप किसी भी स्ट्रक्चर के लिए आप एरिया फाइंड आउट कर सकते हैं. लेट्स से हम एग्जांपल, यहाँ पे द एरिया ऑफ द रेक्टेंगल एज यू कैन सी, दिस इज द लेंथ विच इज 5, दिस इज द ब्रेथ विच इज 3. तो यहाँ पे हमने डिवाइड किया है 1, 2, 3, 4, 5 में और यहाँ पे हमने डिवाइड किया है 3 में. तो हियर द एरिया ऑफ द रेक्टेंगल इज 15 बिकॉज 5 × 3 इज 15 एंड यू कैन सी इट वेरी क्लियरली 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. सो दिस इज एन एरिया ऑफ अ रेक्टेंगल. नाउ इफ वी से एरिया ऑफ अ सर्कल, तो अगर हम अपने एरिया ऑफ अ सर्कल की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे एरिया ऑफ अ सर्कल क्या होगा. एज यू कैन सी इट इज डिवाइडेड इनटू इक्वल पार्ट्स. कोशिश करी है कि एक इक्वल पार्ट में करें, लेकिन 1, 2, 3 ये पूरे एरिया को 4 ले लिया, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. सो द अप्रोक्सीमेट एरिया ऑफ अ सर्कल इज 14. वाई अप्रोक्सीमेट, क्योंकि यहाँ पे एज यू कैन सी इट कैन नॉट बी डिवाइडेड इक्वली. तो यहाँ पे थोड़े से अप्रोक्सीमेशन के साथ हम काम करते हैं जहाँ पे अप्रोक्सीमेट एरिया आता है सर्कल का. तो देर आर सर्टेन एग्जाम्पल्स, देर आर सर्टेन फॉर्मूलाज टू फाइंड आउट कि भाई क्या क्या हो सकता है, एरिया कैसे फाइंड आउट करना है सर्कल का, कैसे फाइंड आउट करना है एरिया रेक्टेंगल का, या कैसे फाइंड आउट करना है स्क्वायर का. तो वी आर गोइंग टू लर्न ऑल ऑफ दोज इन द नेक्स्ट सेशन, बट टुडे वी आर जस्ट गोइंग टू बी फेमिलियर कि हमारे शेप्स कौन से हैं, हमारा 2D शेप कौन सा है, हमारा 3D शेप कौन सा है. सो दिस इज द एक्टिविटी वेयर वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट 2D एंड 3D शेप्स. उसके लिए एक बहुत सिंपल सी चीज करनी है. अगर आपके पास पेपर है तो आप एक पेपर ले लीजिए, इफ यू कैन मैनेज गेटिंग अ पेपर. व्हाट यू हैव टू डू इज यू हैव टू हैव अ पेपर लाइक दिस व्हिच इज रेक्टेंगल. ठीक है, तो यहाँ पे इस रेक्टेंगल की हो गई लेंथ L और इसकी हो गई लेंथ विथ W. ओके, अब आप सेकेंड पार्ट में क्या करेंगे, आप इस पेपर को लेके रोल करना शुरू कर देंगे. तो जैसे ही आपने रोल करना शुरू किया, एंड में आपका जो पेपर था वो बन गया एक सिलेंडर. सो व्हाट डज दिस शो, दिस शोज कि आपका जो ये 3D शेप है, इट इज मेड अप ऑफ 2 सर्कल्स एंड 1 रेक्टेंगल. यानी एक 3D शेप, 1 rectangle and 2 circles 2D shapes में से बना है. तो all the 3D shapes that are present in this world are basically 2D shapes rolled out in some form. So this is one activity. Let's go to the next one. यहाँ पे मैंने just एक example दिया है, एक दिखाया है, एक dice की photograph दिखाई है. अगर आप dice देखते हैं तो उसके 6 faces होते हैं. और वो 6 फेसेस, लाइक वी वर टॉकिंग अबाउट द क्यूब, इसके 6 फेसेस होते हैं और ये सारे के सारे और कुछ नहीं स्क्वायर्स हैं. तो क्यूब क्या है, 6 फेसेस, 6 स्क्वायर्स जिनको साथ में रख दिया गया है. सो 6 टू डायमेंशनल शेप्स आर मेकिंग 1 3 डायमेंशनल शेप, दैट इज अ डाइस. सो यू आर हैविंग एन एक्टिविटी यू सॉ वेयर रेक्टेंगल कैन बी फोल्डेड इनटू अ सिलेंडर एंड यू हैव something like squares, 6 squares which can be joined together to make a single 3D which is a cube. So this is all what we learned about the shapes. This is all what we did about the area of these shapes. Aapke 2D shapes kaun se hain, aapke 3D shapes kaun se hain, aur unse aapko
कैसे कैसे ये सारी चीजें आपके ज्योमेट्री में बेसिक्स आपको आगे हेल्प करेंगे टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स रिलेटेड टू ऑल दीस. सो नाउ आई आस्क ऑल ऑफ यू, राशि, केवल, निखिल एंड निकिता, बताइए कोई डाउट है इसमें? आई थिंक आई केप्ट ऑल ऑफ यू ऑन अनम्यूट और एवरीवन इज लाइक म्यूट. यस राजश्री. No, ma'am, no doubts. No, ma'am. Hello. Hello. No, ma'am. Okay, so that's all for today's session, and I hope you liked the session very much. We will be putting this session again on the YouTube, and Nikhil will be helping me doing that. So thank you so much. It's Garima Khetan signing off. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.